हेलो गाइस, स्वागत है एक और नए ब्लॉग में। तो आज कुछ खास नहीं, बस आज ब्लॉग थोड़ा छोटा और रहेगा। कुछ है नहीं ऐसा बनाने को जो आपके लिए लाएं, लेकिन जल्द ही कुछ नया लाएंगे इंशाल्लाह। आज इधर काम में लगे थे इसलिए ब्लॉग नहीं बनाया। ये सब साफ आप कर रहे थे, ईंटें ईंटें लगाई। मैं और इमरान भाई लगे हुए हैं। तो अभी हम लोग आए हैं पीछे काम वाम निपटा के। थोड़ी देर यहाँ बैठेंगे फिर चलते हैं घर पे। अभी थोड़ा टाइम हुआ नहीं है, 10-11 बजे तक जाएंगे घर पे। फिर ब्लॉग एडिट करके सो जाएंगे, सुबह ब्लॉग मिल जाएगा। चलो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में।